देखिए कितना गंदा पानी निकाला, ये ड्रम क्लीन करने के बाद और ये है फ़िल्टर क्लीन करने के बाद। इतना बड़ा बड़ा गंदा स्टोन आकर के वो जम गया था और पानी एकदम ड्रेनेज नहीं हो रहा था। तो इतना देखिए गंदा है। मैं आपको प्लास्टिक वगैरह ये सब है मंथ में एक बार क्लीन करना है। मैं 3 साल बाद क्लीन कर रही हूँ। और इसके अंदर बेसिकली ये फ़िल्टर रहता है, पैसा पैसा भी जम जाता है जिसका प्लास्टिक वगैरह वो पॉकेट में रहता है ना, वो सब। ये मैंने आपको एंटी क्लॉकवाइज ओपन करना है एंड क्लॉकवाइज आपको बंद करना है। मतलब अभी मैंने क्लीन हो गया ना इसलिए बंद कर दिया। ऐसे क्लीन अभी कितना सुंदर तरीके से पानी निकल रहा है, देखिए फ्लो। मैंने मैं वो नहीं कर पाई, मतलब आप हज़ारों रुपया बचा सकते हो ऐसे।